आखिर मूवीज में साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं, ये जानने के बाद आपका दिल टूटने वाला है। नंबर 1, मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि फिल्मों में जो सांपों के चलने की आवाज है वो असल में रियल होती ही नहीं है। एक्चुअली में इस आवाज को बनाने के लिए ग्लव्स को रेत पर ऐसे रगड़ा जाता है और बाद में एडिटिंग के जरिए उसे एकदम रियलिस्टिक बनाया जाता है। नंबर 2, अक्सर आपने फिल्मों में घोड़े के चलने की आवाज कुछ इस तरह से सुनी होगी, लेकिन ये घोड़े की रियल आवाज होती ही नहीं है। असल में इस आवाज को बनाने के लिए साउंड इफेक्ट 2 पत्थर को जमीन पर कुछ इस तरह से पटकता है। नंबर 3, आइस एज मूवी में जो एलिफेंट के पैर रखने की आवाज है, असल में इस आवाज को बनाने के लिए एक बड़े लकड़े को जमीन पर पटका जाता है।